या निखत, यू कैन सिट एनी वेयर. गीता आपको जिधर भी बैठना है, नो प्रॉब्लम. या यू गोना सिट देयर दीपिका, ऑलराइट. कैसे लग रहा है आपको? बहुत ही अच्छा लग रहा है. वीडियो भी देखा तो उसमें भी देखकर काफी मतलब हमें इतना अच्छा लग रहा है, और हम तो स्पोर्ट्स में हैं तो बाकी जो लोग जो देखेंगे वो तो कितना इंस्पायर होंगे इस चीज से. आपने जितनी भी वीडियोस अभी देखे उनमें से आपका फेवरेट कौन सा था? या तो आपको कैसे लगा वो ऐसा वीडियो जो है दैट दिस इंस्पायर्स मी, मुझे इस वीडियो से बहुत इंस्पिरेशन मिल रहा है. जो एक जो लड़की जो सिंगल स्केट लगाती है और एक जो गद्दे का वो लाइक बॉक्सिंग के तो वो राइट करती है. राइट, रुखसाना, रुखसाना बेगम. या या निखत, आपका कौन सा? आई एम श्योर रुखसाना का वीडियो आपके लिए सबसे फेवरेट था. रुखसाना बेगम हैज कॉट माय अटेंशन बिकॉज शी नॉट ओनली एक्सेल इन अ स्पोर्ट एंड एम्पावर्ड अदर वुमेन्स ऑल्सो, मुस्लिम वुमेन्स ऑल्सो, सो दैट इंस्पायर्ड मी अ लॉट. आपके करियर में जैसे अभी रुखसाना ने भी बताया कि वो मतलब वो झूठ बोल के जिम में जाती थी दैट शी इज एक्चुअली अ मैन बिकॉज यू नो शी हैड दैट. आई एम श्योर आपके लिए इतना एक्सट्रीम तो नहीं था, after all we do live in India, but I'm sure you had some difficulties. Yes, of course I had, because being a Muslim girl, no one supported in my family, no one supported in my district, so only my father has supported me till now, and my family also agreed, because main jab starting boxing mein aayi thi, then I got one punch on my eye, then मेरी मम्मी रोने लग गई थी कि बेटा ऐसे मार खाओगी तो तुमसे शादी कौन करेगा. देन मैंने हंस के बोला मम्मी अगर एक बार ना ओलंपिक में मेडल आ जाएगा तो दूल्हों की लाइन लग जाएगी. हाँ, तब उन्हें पता चलेगा. तो अभी पंच लगने से भी मम्मी बोलते कोई बात नहीं, आइस लगा लो. लड़के आपसे डरते हैं क्या? पहले मैं लड़कों के बहुत मार खाती थी पर अभी मैं उल्टा मारती हूँ. आप उनको मारते? मैं वही पूछ रही थी कि लड़के आपसे डरते हैं क्या? डरते हैं. मैं कोई मतलब एकेडमी में या स्टेडियम में ट्रेनिंग के लिए जाती हूँ तो सब बोलते हैं अरे आ गई है ये तो मतलब क्या बोलते हैं तेलुगु में बोलते हैं कि मतलब बोल दो हम लोग ट्रांसलेट कर लेंगे. वर्ड नहीं आ रहा मुझे. ओके, लड़की थकती नहीं है ना. हाँ, उसमें बहुत एनर्जी है. हाँ, वैसे तो मतलब यू आर गिविंग द बॉयज कॉम्पिटिशन. हाँ. Deepika, what about you? I mean, something like hashtag you're to create. How do you incorporate that in your daily life? When I saw the video, I think the one which really stood out for me was the basketball player. And yeah. How she ended the video was she reinvents her game. And I think I really relate to that because when you get on court, you know, you got to try and change your game plan every day. You got to try and change your game every, you know, once in 2 years. And I think that I really related to that because we all have different stages in our careers. We have juniors, we have sub-juniors, we have seniors. And we got to keep creating new things. We got to keep, you know, reinventing our games, you know, to, you know, try and win on a regular basis. So I think that video really, really stood out for me. Improvise karna, that is something that everybody in this room does, right? No matter what field we come from, as an athlete or as an MC or as photographers that we have over here, they all do that. So going specific into your workout routine, what is that one thing maybe that you have done that's a little different? See, unfortunately, you can't really hit a squash ball and you know on anything other than you know like boxing and wrestling. You can do that, you can just get up in the morning and do that. For me, I'm a very fitness oriented girl. I love my fitness, even though you know whenever I'm on my summer break I try and you know try and do a bit of fitness every morning. And for example, I think you know for the last 10 days you know I've been very busy with my sister's wedding, but I still made it a point to get up in the morning, get on the terrace and do whatever I can, maybe just skipping or just you know invent something. You know, you've got bars out there, you've got stools out there, just to do a bit of push-ups and sit-ups, and you're still keeping your body healthy, and I think that's what's important. Nikhat, aapke workout mein मतलब what is your daily fitness routine like? आपका we'll talk about that first and then see कि उसमें आप innovate कैसे करते हैं. Like in boxing, the common thing is punching, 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 फेंक दो बस, and sparring करो, fight.
राइट उसमें मतलब यही ऑलमोस्ट ओनली यही रहता है हर टाइम. लेकिन आपके फिटनेस ट्रेनिंग में हाँ अभी रिसेंटली मैंने ट्रेडमिल ट्राई किया था पावर ऑफ से एंड उसमें इतनी जान चले गई थी हमारी जो मेरे स्ट्रेंथ एंड कंडीशनर ने मुझे न्यू टेक्निक बताई थी कि उसको पुश करना है एंड आपको सारे उसमें काफ मसल्स एंड आपके थाइस में बहुत स्ट्रेंथ आती है तो दैट वाज वेरी इंटरेस्टिंग फॉर मी. गीता जब आपका ट्रेनिंग चल रहा था आई नो के आपके सर्कमस्टेंसेस बहुत डिफिकल्ट थे क्योंकि आपके अर्ली करियर में अभी तो ऑफ कोर्स मतलब यू हैव प्रूव्ड योरसेल्फ टू द नेशन एंड देन अनफॉर्चुनेटली वी नो के इंडिया में वैसे ही चलता है कि वंस यू प्रूव योरसेल्फ थिंग्स विल ऑब्वियसली इम्प्रूव. यस बट अर्ली आपके करियर में मतलब मुझे पता है कि आपके साथ बहुत सारे रिसोर्सेज नहीं थे वर्कआउट के लिए ट्रेनिंग के लिए तो आप कैसे मतलब जुगाड़ करते थे. बिल्कुल ठीक कहा क्योंकि हमें अगर फैसिलिटीज मिली है तो सीनियर लेवल में आने के बाद जब हम नेशनल कैंप्स में रहे हैं तो हमें वहाँ पे मिली हैं. और जुगाड़ की बात मैं बताऊं तो हमारे पास जिम नहीं होता था और जिम तो दूर की बात है हमारे पास जो मैट जो गद्दे होते हैं वो भी हमारे पास नहीं होते थे तो हम मिट्टी में अखाड़े में हम प्रैक्टिस करते थे. और तो पुलअप्स चिनअप्स हम करते थे पुशअप्स हम करते थे ईंटें रख कर उसके ऊपर हम पुलअप्स करना सिटअप्स वगैरह दौड़ लगाते थे बहुत सारी क्योंकि मुझे लगता है कि कार्डियो जितना ज़्यादा हमारा होगा वो फिटनेस के लिए वो उतना ही अच्छा है. और यस तो मतलब यही इसी तरह का जुगाड़ कि अगर एक दो प्लेटें हैं तो उसी को घुमाते रहना मतलब उसकी रेपुटेशन ज्यादा करना. राइट यस राइट. आर देर एनी दिस इज फॉर ऑल थ्री ऑफ यू ऑल आर देर एनी लाइक एवरी डे आइटम्स दैट यू हैव एवर यूज्ड. मतलब दीपिका ने अभी बताया कि जो कुर्सी है उसके साथ बेंच प्रेस करना तो मतलब घर में पड़े हुए कोई भी एवरीडे आइटम्स जो मतलब हम देखते हैं या तो बाहर गार्डन में कुछ भी देखते हैं हैव यू यूज्ड एनीथिंग लाइक दैट इन योर वर्कआउट. यस जब कभी हम मतलब बिजी होते हैं ट्रेवलिंग कर रहे होते हैं या फिर हमें ट्रेनिंग की जरूरत होती है कि हमें जिम नहीं मिलता कई बार तो फिर उस टाइम पर हम रूम तो हमें मिलता ही है अगर होटल में भी जाते हैं तो लेकिन जब हम रूम में भी होते हैं तो एक तो रस्सी के साथ हम करते हैं और या फिर पुशअप्स हम करते हैं पुशअप या मुझे नहीं पता सब लोग जानते हैं नहीं उठक बैठक जो जिसको बोलते हैं मोस्टली रेसलर वो करते हैं तो हम उठक बैठक खूब सारी लगाते हैं 500-700 सर बोल रहे कि वो करते हैं. Deepika, I think you were going to say something. Yeah, I think no one knows this. I mean, but you know, I always I'm whenever after training you're supposed to stretch for about half an hour 45 minutes to cool down and I'm actually very lazy at that so I just take the car and go back home. We have to ask all the girls who's really lazy about stretching after the workout. I don't endorse that. No, but I make sure so when I get back home I always make sure so when I know it's not a good thing but I always stretch on my dining table. Stretch that's on? Not good. On my dining table. But that's the best. Yeah, I can imagine the good stretch that's happening with something like that. We've also seen a rise of women in all your sports now, you know. And we've seen that there is that growing attention that is taking place in these various fields. So do you think that India is now focusing well on women when as athletes? यस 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 मैं अगर मैं अभी रेसलिंग की अगर मैं बताऊं वुमेन रेसलिंग की तो हरियाणा में 30-40 अखाड़े नए खुल गए जिसमें ज्यादातर लड़कियां जो छोटी लड़कियां हैं वो उसमें आ रही हैं और आना चाहते हैं. हमारे खुद के अखाड़े में मेरे मतलब मेरे पिता कोच हैं तो हमारे घर पे भी अखाड़ा है तो उसमें हर रोज दूसरे दिन मतलब मैं कहूंगी कि हर रोज उनके पेरेंट्स लड़कियों को लेके आते हैं कि मतलब रेसलिंग सिखाओ. और मुझे लगता है कि आने वाले जो ओलंपिक्स होंगे 8-10 साल बाद एक इंडिया में स्पोर्ट्स का एक अलग ही मुकाम होगा. हरियाणा के हवा में तो कुछ तो है हवा में, हवा में है मिट्टी में है दूध में है क्या है कि वहां से मतलब हमारे देश के इतने सारे रेसलर्स आ रहे हैं. वो कहते हैं ना कि हरियाणा के दूध एक घी का खाना है तो मुझे लगता है वही हमें बहुत ताकत देता है वही ताकत देता है.
निखत, what inspired you to be a boxer? मतलब के ऐसे कैसे हुआ आपके लाइफ में, क्योंकि आपके घर में कोई बॉक्सर्स है? Exactly. कोई नहीं, तो मेरे घर में सारे डॉक्टर्स ही है. हाय हाय, मम्मी तो रोने लगी जब निखत ने बोला कि मुझे बॉक्सर बनना. मेरी मम्मी भी डॉक्टर है. और रोने लगी. तो व्हाट इंस्पायर्ड यू? एक्चुअली लैला ली वाज माय चाइल्डहुड आइडल, सो शी इंस्पायर्ड मी टू टेक अप बॉक्सिंग. एंड आफ्टर ज्वाइनिंग बॉक्सिंग, मुझे मैरी कॉम नहीं पता था, मैरी कॉम कौन है ये सब ना. जब मैं नेशनल मेडल जीती तब मुझे एक्सपीरियंस हुआ बॉक्सिंग में. तब मैंने 2009 में बॉक्सिंग स्टार्ट किया था. देन 2010 में मेरा नेशनल में गोल्ड एंड बेस्ट बॉक्सर आया. तो वहाँ से मेरा करियर स्टार्ट हुआ. तो मैं बॉक्सिंग के बारे में जानने लग गई, बॉक्सिंग में कौन से प्लेयर्स है, कितने लेजेंड्स है, सब पता चला मुझे. देन मैंने मेरी कॉम के बारे में सुना. सो वो मेरी मतलब आइडल बन चुके कि 5 बार वर्ल्ड चैंपियन. देन आई डिसाइडेड कि नहीं, मुझे भी उनके जैसे बनना है. नेक्स्ट मेरी कॉम नहीं, पर नेक्स्ट मतलब निखत जरीन ही बनना है मुझे, जो मुझे निखत जरीन से नाम से जाने जाए. सो दैट इंस्पायर मी, तो मैंने बॉक्सिंग में आगे जाने के लिए सोचा है. What about you, Deepika? I mean, how did it come into your life? I actually come from a family where all of us actually played sport. Okay. My mom captained the Indian cricket team in her days. My granddad played basketball for India, and my grandmom was an athlete for India. Wow. So I come from a family where sports was the only way out. We had to play sport. But how I took up squash, I mean, I played tennis for 2 years, and my grandmom pulled me off the tennis court saying, "You're getting too tanned. You can't play tennis outdoor." Oh ho! So I sat home. So I sat home for a year, and then one day my best friend went to the squash court, and that's how I started playing. It was by accident. That's surprising that you come from a family of sports, but stereotypes, I mean, we all deal with that, and it doesn't matter where you come from in the world, everybody deals with stereotypes. And one of the people that tries to break stereotypes is Adidas, and especially with the Year to Create campaign, we're hoping that we can get people to think out of the box, push themselves, innovate and create. And abhi main stereotype ki baat kar rahi thi. और मुझे पता है कि ये रेसलिंग जो है, मतलब इट इज मेल डोमिनेटेड. तो व्हाट वर द डिफिकल्टीज दैट यू आल्सो हैड इन जस्ट यू नो ट्राइंग टू ब्रेक दैट? मतलब क्या प्रॉब्लम्स थे आपके लिए? अगर प्रॉब्लम्स अगर किसी ने मतलब ज्यादा मुश्किलों का सामना किया तो मेरे पिता ने किया, क्योंकि हम बच्चे थे और सब कुछ मेरे पापा देखते थे, कोच मेरे पापा थे. तो हमारे लिए मुश्किल सबसे जो था वो था सुबह 4 बजे उठना, और उठने के बाद वो तीन चार घंटे ट्रेनिंग करना, फिर स्कूल जाना, और फिर वापस आके वही ट्रेनिंग. तो हमारे लिए सबसे ज्यादा मुश्किल वही था. और बाकी की सब चीजें, समाज की तरफ से लोगों का बोलना, वो सब चीजें मेरे पापा को झेलनी पड़ी. All right. I'm sure there are a lot of questions that, or some questions at least, so that we can get from the audience. I don't want to keep talking over here. So if any of you have any questions that you would like to ask, could I please request you to raise your hand so that, yes, ma'am, wow. Are you referring to all of them? Okay, okay. मैं तो देखिए, मुझे ही नहीं, मेरी सभी बहनों को मोटिवेट मतलब मोटिवेशनल वाली कोई बात नहीं थी. हम तो मेरे पिता के डर से करते थे. यस यस. लेकिन अब जब हम समझने लगे स्पोर्ट्स के बारे में, अचीवमेंट्स के बारे में, तो उसके बाद हमें जो मोटिवेट करता है वो हमारा लक्ष्य होता है कि हमें वहां तक पहुंचना है, उस चीज को अचीव करना है. तो वही हर रोज वही मतलब किसी चीज को पाने की चाहत ही हमें मोटिवेट करती है. यस सर. आपकी बात बिल्कुल सही, लेकिन मेरा अभी पॉलिटिक्स में जाने का भी कोई इरादा नहीं है, क्योंकि और अगर मैं
रेसलिंग छोड़ने के बाद अगर मैं कुछ करना चाहूंगी तो मैं एकेडमी खोलना चाहूंगी रेसलिंग की, जिसमें मैं जो कुछ मैंने सीखा वो मैं आने वाले जो बच्चे होंगे उनको मैं सिखा सकूं। It's okay. We'll try and talk about hashtag here to create and Adidas. Thank you, sir. You've asked quite a few questions. Yes, sir. No, sir. You've asked quite a few questions. Thank you. Yes. I think the times have definitely changed. Yes, there are a few difficulties, but I think because of women doing so well in the country, people are starting to believe in us, right? I think it was more about, okay, you know, let the women go out there and see what they can do, but we're actually sitting there and proving everyone right now. And I think it's definitely becoming more popular in the country, women's sports, and I think a lot of us and a lot of juniors are looking up to a lot of athletes and wanting to take up sport. So yes, it is improving, but it can definitely do way better. All right. Yes, sir. Tell me. देखिए सबसे पहले तो जब मतलब फिल्म बनने के बाद लोग पहचानने लगे तो मतलब इस चीज़ का बुरा लगा कि जो मेडल 2010 में हमें मिला था उसका प्यार और सम्मान हमें अभी दंगल फिल्म आने के बाद मिल रहा है। लेकिन खुशी की बात थी कि फिल्म बनी है, लोग हमें अब हमें हमारे चेहरे से पहचानने लगे हैं और there's lots of recognition for you all now. Yes, और for yes. मेरे पिता के लिए हमें सबसे ज्यादा खुशी yes. क्योंकि उनको कोई नहीं जानता था कि हमें यहाँ तक पहुँचाने वाले कौन थे। एंड यू आर हियर, मतलब कि लाइक ब्रांड्स लाइक Adidas एंड एवरीवन दैट इज ऑल्सो पुशिंग यू ऑल एंड डूइंग सो मच फॉर यू ऑल। ऑलराइट, थैंक यू। ओके, या थैंक यू सर। आई एम गोना मूव ऑन। नो सर, यू आस्क्ड अ कपल ऑफ क्वेश्चंस। या मेरा भी सेम क्वेश्चन है। यस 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 यस, जब मैरी कॉम ने ओलंपिक में मेडल जीता था तब भी इतना कोई उनको जानते नहीं था। अगर वो पब्लिक में ऐसे ही चले जाने से भी उनको कोई पहचानता नहीं था, क्योंकि नॉर्मली नॉर्थ ईस्ट वाले सब एक जैसे दिखते हैं। बट जब मैरी कॉम मूवी आई थी, अगर मैरी कॉम मूवी मैरी कॉम नाम से नहीं आती फिर भी मैरी कॉम को कोई नहीं जानता। मैरी कॉम मूवी मैरी कॉम के नाम से आई थी तो लोग एक मुझे भी अगर मैं भी अपने स्टेडियम में ट्रेनिंग करने से लोग बोलते कि अरे देखो मैरी कॉम, उनको ये नहीं पता कि मैं निखत जरीन हूँ मैरी कॉम ने, पर वो मूवी के नाम से मैरी कॉम से जान रहे, मैरी कॉम को खुद मतलब उससे खुद से नहीं जान रहे। बट एवरीबडी रिकॉग्नाइजेस यू नाउ निखत एंड ऑल द हार्ड वर्क दैट यू हैव पुट। Mic is gone off. Yeah. All right. So I think that's all the time that we have right now. Thank you all. No, sir, we really need to stop. We really need to stop. Thank you. Thank you so much. Okay, it's time the girls have to also leave. Thank you all so much. We'll give you a photo op. I'm just doing that. So we'll put a group.